बरसात में छाता लेके चड्डी पहन के जा रहा है। बताओ ले, इसको कोई शर्म वगैरह है कि नहीं है। ये दो लड़के हैं, बहुत ज़्यादा चोरी करते हैं हमारे गांव में। वो देखो जा रहे हैं। ये देखो वहाँ पर 4 ठोर वो आ गई जहाँ पर मैं बैठा हूँ दुपहिर के यहाँ पर कोने में। तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय दिस न्यू ब्लॉग। और आज के इस ब्लॉग में मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि मैं जा रहा हूँ अपने बगीचे में। और भाई साहब आज बहुत तगड़ा पानी बरस रहा है, यहाँ पर देखते हैं। और ये देखो यहाँ पर पूरा, ये देखते हैं यहाँ पर पूरा, ये देखो यहाँ पर क्या। और अभी थोड़ा सा पानी गिर रहा है, देखते हैं। और अब शुरू होगा धान। क्या चमक रहा है यार, बिजली से चमक रहा है। और अभी मैं जा रहा हूँ अपने बगीचे में और देखता हूँ कि कितना आम गिरा हुआ है। तो आइए देखते हैं और बने रही वीडियो के अंत तक। और देखते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार सा है। और सोचा कि भाई साहब आज जाएंगे दौड़ने के लिए, लेकिन आज पानी बरस गया यार। पता नहीं क्यों यार ऐसा मेरे साथ हो रहा है यार, ये ऐसा क्यों हो रहा है। पानी बरस रहा है मेरे साथ यार, पता नहीं क्यों। वो देखिए मेरा बगीचा वहाँ पर कुछ इस प्रकार था। और चारों तरफ का माहौल देखिए भाई साहब, बहुत तरीके ये देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार सा माहौल है। और अभी मैं जा रहा हूँ अपने बगीचे में, देखता हूँ क्या होता है। और वहाँ पर आम वगैरह आम पाता हूँ या नहीं पाता हूँ, यही देखने वाला हूँ कि कोई आखिर बिन ले गया। ये भी हो सकता है ना कि मतलब कि गांव में ऐसा ही है, यही होता है कि कोई बिन लेता है। और अभी देखो थोड़ा थोड़ा पानी गिर रहा है यहाँ पर। और ये आ गया अपने खेत में, ऐसे ऐसे देखिए पूरा। वाह वाह, क्या दिख रहा है यहाँ पर चारों तरफ, कुछ इस प्रकार था। पीछे आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार था नज़ारा दिख रहा होगा आप लोग को। और कुछ इस प्रकार सा है कि यहाँ पर यहाँ पे यार और तेज पानी बरसने लगा यार। तेरी ये देखो पूरा पीछे देखते हैं यहाँ पर भाई साहब, सुबह से ही बरस रहा है यहाँ पर मेरे गांव में। अब लगता है कि यहाँ पर अब जुताई शुरू हो जाएगी, मतलब कि इस महीने में जुताई शुरू हो जाएगी। जुताई धान वान सब सारी चीज़ें लगना शुरू हो जाएगा। और ये देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार था। ये देखो यहाँ पर ये तरीके ओह नो, लगता है कोई बिन ले गया भाई साहब को। आम वगैरह दिख नहीं रहा है, आम कुछ नहीं दिख रहा है यहाँ पर। ये एक छोटा सा पाया हूँ, ये भी क्या है, कटौला है, कटौला। लगता है कोई बिन ले गया, लेकिन है तो यार अभी तो है, ये अभी है यार। कुछ आम पड़े हुए हैं जो कि टूटा फूटा हुआ है यहाँ पर ये। और ये देखते हैं पूरा डरावना जंगल आम का। कोई तो बिन ले गया, बिन के लेकर चला गया भाई साहब। ये देखो यहाँ पर, ओहो कोई तो लेकर गया बिन कर, ले कोई बात नहीं। यार भाई यही होता है कि अगर घर से अगर लेट में अगर आओ ना यहाँ पर घर पे, और मतलब घर से यहाँ पर लेट में आओ, यही होता है। इसको रख देते हैं यहीं पर।
क्या अभी यहाँ पर आग जलाऊं क्या? चलो आओ देखते हैं, इसको सुलगाते हैं यार। ये जो यहाँ पर पैरा रखा हुआ है ना, इसकी वजह से पेड़ पर जो दमार लगते हैं ना, कीड़े लगते हैं, जो मिट्टी लेके जाते हैं वो पेड़ के ऊपर ऐसे घर बनाते हुए, वही लग जाते हैं यार। तो इसे सोच रहा हूँ जलाने के लिए। तो उसके लिए लाया हूँ मैं एक माचिस, जो कि यहाँ पर है। ये माचिस लाया हूँ, इसको जलाऊंगा, देखता हूँ कि भाई बरसात में ये जल जाएगा कि नहीं जल जाएगा। तो आइए देखते हैं जलता कि नहीं जलता। भाई साहब मैं जा रहा हूँ जलाने के लिए। बहुत ज़्यादा गीला हो गया है यार आज इसे जलाने से। इसे जलाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि बारिश हो रही है ना, इसलिए आग लगने की टेंशन बहुत कम है। आग लग गई आग, साला बुझ भी गया। अब क्या हुआ तेरे को? बुझ गई। कागज लाना पड़ेगा यार, साला चलेगा है नहीं तो कोई बात नहीं, जाने दो। जल नहीं रहा साला, पता नहीं क्यों। तो कहाँ रखूं? तो दोस्तों वहाँ देखते हैं, वो देखो वहाँ पर 4 ठोर वो आ गई। ये दाना चुग रही है गेहूं भरी बरसात में। और ये देखते हैं पूरा बगीचा है यहाँ पर। और देख सकते हैं यहाँ पर सुबह हो गई भाई साहब तेरी। जहाँ पर मैं बैठा हूँ दुपुक के यहाँ पर कोने में, ये देखते हैं 1 घंटा से ज़्यादा हो गया। यहाँ पर ठंड लग रही है यार, हवा ठंडी ठंडी बह रही है। और यहाँ पर मैं इसको लेकर बैठा हूँ, इसको लेकर, और थोड़ा सा फोन चला रहा था। और ये देखो यहाँ पर ये हालत कुछ गंभीर हो गई है बगीचे की। यहाँ पर वो मैंने अभी जो आग लगाई थी वहाँ पर बुझ गई। कोई बात नहीं, जाने दो। जब दूसरा माचिस लाएंगे ना तब जलाएंगे, इसको पूरा फूंक देंगे। ये पैरा जितना रखा हुआ है यहाँ पर, बहुत रखा हुआ है, इसको फूंक देंगे, जला देंगे, जला। वो कौन है चड्डी पहन के जा रहा है वहाँ पर, छाता लेके चड्डी पहन के छाता लेके वहाँ पर जा रहा है। देखो वो देखो छाता लेके चड्डी पहन के घर से निकला है और वो जा रहा है यहाँ पर। थोड़ा जूम करूँ, ए तेरी वो जा रहा है भाई बरसात में छाता लेके चड्डी पहन के जा रहा है। बताओ ले, इसको कोई शर्म वगैरह है कि नहीं है? मान लो मेरे जैसे, ये देखो वो जा रहा है, वो वहां पर जा रहा है। बताओ कितना दूर है, कैमरे जूम कर रहा हूँ। मान लो मेरे जैसे वीडियो बनाने वाले मिल गए तो उसको क्या पता कि मैं इसको रिकॉर्ड कर चुका हूँ लेकिन उसको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि इसके पास वीडियो पहुँचेगा नहीं, क्योंकि उसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसलिए पहुँचेगा ही नहीं। तो भाई साहब ऐसे ही है। आइए दिखाते हैं बगीचा, उसके बाद चलेंगे घर, क्योंकि ठंड लग रही है। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर ये देखो, ये सुबह सुबह से 3-4 आम पाया हूँ, बाकी और कुछ नहीं गिरा यहाँ पर। जो गिरा वो पहले से कोई ले गया
ये देखो, ये यहाँ पर आग लगाए थे, यहाँ पर ख़त्म हो गया, बुत गया। ये देखते हैं यहाँ पर पूरा, ये अब एक भी नहीं दिख रहा है यहाँ पर। वो देखो वहाँ पर दो लड़के वहाँ पर चोरी कर रहे हैं, वो देखते हैं वहाँ पर। ओ तेरी की, चले जा रहे हैं, वो देखो जा रहे हैं। ये देखो, वो देखो आम देखो चुरा के ले जा रहे हैं, देखो ये देखो यहाँ पर आम चुरा के ले जा रहे हैं। देखो देखो कैसे टांग के ले जा रहे हैं, वो तेरी की। वो सोच रहे हैं कोई देख नहीं रहा है। ये देखो यहाँ पर, वो देखो वहाँ पर लेके जा रहे हैं। ये दो लड़के हैं, बहुत ज़्यादा चोरी करते हैं हमारे गांव में। आम वाम की चोरी यहाँ पर हो जाती है, देख सकते हैं। अब ले जा रहे हैं घर। अब चलते हैं अब घर, जो कि यार इतना लेके क्या करेंगे। तो आशा कि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो आप लोग वीडियो को लाइक और अच्छा कीजिए, सब्सक्राइब। मिलते हैं नए ब्लॉग में, तो जय भारत।